वेलकम एवरीवन। आज हम बनाने जा रहे हैं मटन सुक्का रोस्ट। इसके लिए हमें चाहिए टमाटो, ऑनियन, जिंजर गार्लिक पेस्ट, चिल्ली पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, सॉल्ट, टर्मरिक पाउडर, स्लाइस्ड ऑनियन, पुदीना, होल गरम मसाला, ग्रीन चिली तड़के के लिए, बोनलेस मटन। अब हम कुकर में मटन को ऐड करेंगे। इसमें हम ऑनियन, टमाटो, टर्मरिक पाउडर, चिली पाउडर, कोरिएंडर पाउडर, सॉल्ट, जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें हम पानी को नहीं ऐड करेंगे क्योंकि मटन और टमाटो में पानी छूटेगा। अब हम कुकर को हाई फ्लेम पे 1 मिनट के लिए पकाएंगे। फिर उसके बाद 15 मिनट तक स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। अब कुकर ठंडा होने पर खोल के उसमें पानी सुखा लेंगे इस तरीके से। अब हम पैन में तेल को गरम कर लेंगे। इसमें हम दालचीनी, लौंग और इलायची को डालेंगे और फ्राई करेंगे। इसमें हम स्लाइस्ड ऑनियन को डाल के फ्राई करेंगे। अब हम इसमें पुदीना और ग्रीन चिली को ऐड करेंगे और फ्राई करेंगे। प्याज जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता तब तक हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। बचे हुए तेल में मटन को ऐड करेंगे और कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। इस तरीके से अब हम इसमें आधा तला हुआ प्याज ऐड करेंगे और 2 मिनट तक पकाएंगे। अब हमारा मटन बन गया है। अब हम इसको सर्व करेंगे।
बचे हुए तले हुए प्याज से गार्निश करेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए।